अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू अनदर रेसिपी ऑन माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम बनाएंगे काढ़ा ताकि आपका कोल्ड और कफ जल्द से जल्द कम हो जाए। विजिल में डालेंगे 1 गिलास पानी, आधा टीस्पून अजवाइन, थोड़ा सा क्रश करा हुआ अदरक, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी को दरदरा सा पीस कर डाल देंगे। आधा टीस्पून हल्दी पाउडर डालकर स्टोव पर चढ़ा देंगे और लो फ्लेम पर बॉईल होने देंगे जब तक आधा पानी रिड्यूस हो जाए। स्टोव का फ्लेम ऑफ कर देंगे और ढककर 2 मिनट के लिए रख देंगे। 2 मिनट बाद इसे निकाल लें और फिर स्ट्रेन करते हुए ग्लास में डाल दें। मिठास के लिए 1 टेबलस्पून शहद या थोड़ा सा गुड़ ऐड करें। डेली 1 गिलास पी लें ताकि कोल्ड और कफ जल्द से जल्द कम हो जाए। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन दबाना ना भूले। जब तक खुश रहे और खुशियाँ बांटते रहिए।